हे प्रभु, जो लोग तेरे दर्शनों के अभिलाषी हैं, उनकी संगति में रखकर मुझ नानक का भी उद्धार कर दो। सुख मणि सुख अमृत प्रभ नाम, भक्त जना के मन विश्राम रहाओ। प्रभ के सिमरण गर्व ना बसे, प्रभ के सिमरण दुख जम न से। प्रभ के सिमरण काल पर हरे, प्रभ के सिमरण दुश्मन टरे। प्रभ सिमरत कछ विघ्न न लागे, प्रभ के सिमरण अनदिन जागे। प्रभ के सिमरण भावना व्यापे, प्रभ के सिमरण दुख न संतापे। प्रभ का सिमरण साध के संग, सर्व निधान नानक हर रंग। सुख मणि प्रभु का सुख रूपी अमृत नाम है, जिसका भक्त जनों के मन में निवास होता है। रहाओ, प्रभु को समरण करने से प्राणी गर्भ में नहीं आता। प्रभु को समरण करने से दुख एवं मृत्यु का भय निवृत्त हो जाता है। प्रभु का सिमरण करने से काल भी दूर हो जाता है। प्रभु को समरण करने से शत्रु टल जाता है। प्रभु को समरण करने से कोई विघ्न नहीं पड़ता। प्रभु को समरण करने से मनुष्य रात दिन जागृत रहता है। प्रभु को समरण करने से भय प्रभावित नहीं करता। प्रभु को समरण करने से दुख कलेश प्रभावित नहीं करता। ईश्वर को समरण करने से संतों की संगति प्राप्त होती है। हे नानक, समस्त निधियां ईश्वर की प्रीति में हैं। प्रभ के सिमरण रिद्ध सिद्ध नौ निध, प्रभ के सिमरण ज्ञान ध्यान तत् बुद्ध। प्रभ के सिमरण जप तप पूजा, प्रभ के सिमरण बिन से दूजा। प्रभ के सिमरण तीर्थ स्नानी, प्रभ के सिमरण दरगह मानी। प्रभ के सिमरण होई से भला, प्रभ के सिमरण सुफल फला। से सिमरह जिन आप सिमराए, नानक ताके लागौ पाए। प्रभु के सिमरण में रिद्धि सिद्धि एवं नौ निधियां हैं। प्रभु के सिमरण से ही मनुष्य ज्ञान ध्यान दिव्य दृष्टि एवं बुद्धि का प्रसार प्राप्त करता है। प्रभु के सिमरण में ही जप तपस्या एवं पूजा है। प्रभु को समरण करने से द्वैत भाव दूर हो जाता है। प्रभु को समरण करने से तीर्थ स्नान का फल प्राप्त हो जाता है। प्रभु को समरण करने से प्राणी उसके दरबार में मान सम्मान प्राप्त कर लेता है। प्रभु को समरण करने से प्राणी उसकी इच्छा को मीठा भला मानता है। प्रभु को समरण करने से मनुष्य जन्म का मनोरथ सफल हो जाता है। केवल वही जीव उसे समरण करते हैं जिन्हें वह स्वयं समरण करवाता है। हे नानक, मैं उन सिमरण करने वाले महापुरुषों के चरण स्पर्श करता हूँ। प्रभ का सिमरण सबते ऊंचा, प्रभ के सिमरण उधरे मूचा। प्रभ के सिमरण तृष्णा बुझे, प्रभ के सिमरण सब किछ सुझे। प्रभ के सिमरण नाही जमत रासा, प्रभ के सिमरण पूर्ण आशा। प्रभ के सिमरण मन की मल जाई, अमृत नाम रिद्ध मह समाई। प्रभ जी बसह साध की रसना, नानक जन का दासन दसना। प्रभु का सिमरण सबसे ऊंचा है। प्रभु का सिमरण करने से अनेक प्राणियों का उद्धार हो जाता है। प्रभु का सिमरण करने से तृष्णा मिट जाती है। प्रभु का सिमरण करने से सब कुछ सूझ जाता है। प्रभु का सिमरण करने से यम मृत्यु का भय निवृत्त हो जाता है। प्रभु का सिमरण करने से अभिलाषा पूरी हो जाती है। प्रभु का सिमरण करने से मन की मैल उतर जाती है और भगवान जी का अमृत नाम हृदय में समा जाता है। पूजनीय प्रभु
अपने संत पुरुषों की रसना में निवास करते हैं। हे नानक, मैं गुरुमुखों के दासों का दास हूँ। प्रभ कौ सिमरह से धनवंते, प्रभ कौ सिमरह से पति बनते, प्रभ कौ सिमरह से जन परवान, प्रभ कौ सिमरह से पुरख प्रधान, प्रभ कौ सिमरह से बेमुह ताजे, प्रभ कौ सिमरह से सर्व के राजे, प्रभ कौ सिमरह से सुखवासी, प्रभ कौ सिमरह सदा अविनाशी, सिमरण ते लागे जिन आप दयाला, नानक जन की मंगे रवाला। जो प्रभु का सिमरण करते हैं ऐसे व्यक्ति ही धन्यवान है। जो प्रभु का सिमरण करते हैं वही व्यक्ति इज्जतदार है। जो लोग प्रभु को स्मरण करते हैं वे प्रभु के दरबार में स्वीकृत होते हैं। जो व्यक्ति प्रभु का स्मरण करते हैं वे जगत में प्रसिद्ध हो जाते हैं। जो पुरुष प्रभु का स्मरण करते हैं वे किसी के आश्रित नहीं रहते। जो प्राणी प्रभु का स्मरण करते हैं वे सबके सम्राट हैं। जो प्राणी प्रभु को स्मरण करते हैं वह सुख में निवास करते हैं। जो प्रभु को स्मरण करते हैं वे अमर हो जाते हैं। जिन पर ईश्वर दयालु होता है केवल वही व्यक्ति प्रभु का स्मरण करते हैं। हे नानक, मैं प्रभु के सेवकों की चरण धूलि ही मांगता हूँ। प्रभ कौ सिमरह से परोपकारी, प्रभ कौ सिमरह तिन सद बलिहारी, प्रभ कौ सिमरह से मुख सुहावे, प्रभ कह सिमरह तिन सुख बिहावे, प्रभ कौ सिमरह तिन आत्म जीता, प्रभ कौ सिमरह तिन निर्मल रीता, प्रभ कौ सिमरह तिन आनंद घनेरे, प्रभ कौ सिमरह बसै हरनेरे, संत कृपाते अन दिन जाग, नानक सिमरण पूरे भाग। जो व्यक्ति प्रभु का सिमरण करते हैं ऐसे व्यक्ति परोपकारी बन जाते हैं। जो व्यक्ति प्रभु का सिमरण करते हैं मैं उन पर हमेशा ही कुर्बान जाता हूँ। जो व्यक्ति प्रभु का सिमरण करते हैं उनके मुख अति सुंदर हैं। जो प्राणी प्रभु को सिमरण करते हैं वह अपना जीवन सुखपूर्वक व्यतीत करते हैं। जो प्रभु का सिमरण करते हैं वह अपने मन को जीत लेते हैं। जो प्राणी प्रभु को सिमरण करते हैं उनका जीवन आचरण पावन हो जाता है। जो प्रभु का सिमरण करते हैं उन्हें अनेक खुशियां एवं हर्ष उल्लास ही प्राप्त होते हैं। जो प्राणी प्रभु का सिमरण करते हैं वह ईश्वर के निकट वास करते हैं। संतों की कृपा से वह रात दिन जागृत रहते हैं। हे नानक, प्रभु सिमरण की देन भाग्य से ही प्राप्त होती है। प्रभ के सिमरण कारज पूरे, प्रभ के सिमरण कब है न छूरे, प्रभ के सिमरण हर गुण वाणी, प्रभ के सिमरण सहज समाणी, प्रभ के सिमरण निश्चल आसन, प्रभ के सिमरण कमल विगासन, प्रभ के सिमरण अनहद झुनकार, सुख प्रभ सिमरण का अंत न पार, सिमरह से जन जिन कौ प्रभ माया, नानक तिन जन सरणी पाया। प्रभु का सिमरण करने से समस्त कार्य संपूर्ण हो जाते हैं। प्रभु का सिमरण करने से प्राणी कभी चिंता कलेश के वश में नहीं पड़ता। प्रभु के सिमरण द्वारा मनुष्य भगवान जी की गुण स्तुति की वाणी करता है। प्रभु के सिमरण द्वारा मनुष्य सहज ही परमात्मा में लीन हो जाता है। प्रभु के सिमरण द्वारा वह अटल आसन प्राप्त कर लेता है। प्रभु के सिमरण द्वारा मनुष्य का हृदय कमल प्रफुल्लित हो जाता है। प्रभु के सिमरण द्वारा दिव्य भजन गूंजता है। प्रभु के सिमरण द्वारा
सुख का कोई अंत अथवा पार नहीं। जिन प्राणियों पर प्रभु की कृपा होती है वह उसका सिमरण करते रहते हैं। हे नानक, कोई किस्मत वाला ही उन प्रभु स्मरण करने वालों की शरण लेता है।